चलो गाइस, मैं एक न्यू चीज़ लेकर आई हूँ जो इंडिया में ही बनाई है नॉर वालों ने, जो कि है कोरियन रामेन स्क्विड गेम 2। तो चलो अभी बनाते हैं। ये है स्पाइसी जैकमेयन वेज मील। चलो पहले तो हम लोग इसको कुक करते हैं। ओके, और गाइस मेरे पास दो हैं पर अलग अलग है, देखते हैं। सेकंड वाला है ये वाला जो कि है किमची स्पाइसी किमची वेज मील। ये देखो स्क्विड गेम 2, ये वो डॉल। सो अभी हम लोग ये दोनों कुक करेंगे और देखेंगे कैसा लगता है। सो मैं वापस आ चुकी हूँ और इस बार हम लोग को इसमें जांगमोंग सीजनिंग डालना है। जो हम लोग अभी जांगमोंग बना रहे हैं उसमें ये डालना है, थोड़ी सी वेजिस, हाँ वेजिस भी डालनी है। सो अभी तो इसको कुक करते हैं, फिर देखते हैं कैसा बनता है। ठीक है, तो कुक करने के बाद ही आपसे मिलती हूँ। ठीक है। सो गाइस मैं वापस आ चुकी हूँ क्योंकि हम लोग दोनों एक साथ ही बनाने वाले हैं, तो जब भी बनेगी तभी मैं आपको बताती हूँ पूरा का पूरा। सो गाइस मैं आपको दिखा देती हूँ कैसा लग रहा है। अभी तो हमने बॉईल कर रहे हैं तो दिखाती हूँ। ये है जांगमोंग वाली और ये है किमची वाली, दोनों सेम ही है। पर अगर हम ये जो मसाले जांगमोंग फिर ये किमची डालेंगे ना तो अलग लगेगा, मस्त लगेगा। मैं पहली बार ये जांगमोंग और किमची खाने वाली हूँ, आई मीन हाँ टेस्ट करने वाली हूँ, और आपको भी दिखाऊंगी कैसा लगता है। एंडिंग में फिर ट्राई करके भी दिखाऊंगी कि कैसा टेस्ट में, स्पाइसी है, नॉर्मल है, अच्छा है, वियर्ड है, बिटर है, स्वीट है, सॉल्टी है, जो भी हो मैं आपको बताऊंगी। तो अभी 5 मिनट्स के बाद मैं आपको मिलती हूँ। 5 मिनट्स। सो बडीज बन चुका है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये है जांगमोंग वाली और ये है किमची। याद रखना जांगमोंग किमची, और इसके ऊपर हम थोड़ा सा चीज़ डालेंगे ताकि अगर तीखा हो तो तीखा ना लगे। तो अभी मैं टेस्ट करके बताती हूँ। सो गाइस फर्स्ट हम ट्राई करने वाले हैं किमची वाली, देखते हैं। बहुत डर लग रहा है। थोड़ी तीखी है। अभी ये जांगमोंग वाली ट्राई करते हैं। देखो जिसको स्पाइसी पसंद है किमची वाली लेना, जिसको नहीं पसंद है जांगमोंग वाली ले लेना। सो ओवरऑल दोनों ही बेस्ट है। आई लव इट। बाय बाय।